अगर आपको खुश्क खांसी रहती है, आपके गले में खराश रहती है, आपको डायरिया हो गया है, आपकी आंतों का मसला है, आपके पोशीदा अमराज हैं, कोई भी ऐसा मसला है या आपके दिल के मरीज़ हैं, तो आप केला इस्तेमाल करें। इन तमाम चीज़ों में केला आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है, आपकी सेहत को ठीक करता है, इन तमाम बीमारियों से बचाता है। अगर आप 1 से 2 केला रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं, तो इससे आपका वज़न भी नहीं बढ़ता, बल्कि आपका इम्यून सिस्टम मज़बूत होता है, क्योंकि इसमें पोटाशियम होता है जो आपको ताकत देता है। शुक्रिया।